तो भाई ये देखिए माशाल्लाह से बहुत प्यारे प्यारे बच्चे आ गए। ये आपके भाई ने दे दिया है रिंग नेक का पीस। ये 3 से 4 महीने का बच्चा है, ये आराम से ट्रेन भी हो जाएगा। और ये इसके पर वगैरह काट दिए, ये घर में खुला रह सकता है। ले लो भाई। ऊपर से पकड़ो, ऊपर से। कहाँ से आए हो? भाई कराची से आए भाई, 4 के चौरंगी से आए। इनके अब्बू भी है साथ। तो भाई इसका ख्याल रखना, कोई भी मुश्किल हो आप लोगों के पास भाई मेरा कांटेक्ट नंबर है, आप मुझसे कांटेक्ट करें। कोई परेशानी होगी आपका भाई हाजिर है। सही है भाई, अस्सलाम वालेकुम।